तो दोस्तों आज हमारे पास आ चुका है जेब्रोनिक्स की तरफ से JDB वॉरियर 2.0 स्पीकर का बॉक्स। आप देख सकते हैं, इसको हमने वो अपने लैपटॉप के लिए बाय किया है। तो आज के इस वीडियो में हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे और कैसा साउंड और डिजाइन है। तो वीडियो को है वो आप कंप्लीट देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्री है यार, कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो इसका बॉक्स है वो हमने ओपन कर दिया है और इसके अंदर से हमारे को है वो दो स्पीकर देखने को मिल जाएंगे, जो कि आप हैं वो देख सकते हैं। हमारे को है वो स्पीकर इस तरह से देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे है वो हमारे को एक है वो USB केबल और इसके साथ है वो ऑक्स केबल भी देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों इस स्पीकर के स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी है वो हम इसको है वो अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करते हैं और देखते हैं क्या कुछ साउंड वगैरह है इसका। किस लैपटॉप से इसको कनेक्ट करने के लिए आपको है वो एक है वो इसके USB के थ्रू इसको पावर देना पड़ेगा। और USB को है वो हम इसको पावर देने के लिए लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लेते हैं। USB को कनेक्ट करने के बाद है वो आपको ऑक्स केबल को भी यहाँ पे कनेक्ट कर देना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं JDB वॉरियर 2.0 मल्टीमीडिया स्पीकर का है वो खास फीचर्स। इसकी जो RGB लाइट है वो है और ये चेंज होती रहती है, आप देख सकते हैं, और ये दिखने में बहुत ही शानदार दिख रहा है। तो चलिए अभी है वो हम इसका है वो साउंड टेस्ट करते हैं। तो दोस्तों अभी है वो हमने सॉन्ग है वो प्ले कर दिया है और यहाँ से है वो आप वॉल्यूम भी ज़्यादा और कम कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका साउंड और डिज़ाइन बहुत ही अच्छा है। आपको भी खरीदना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।